Daffodils, Nargis ka phool, Gul Nargis. First stanza I wandered lonely as a cloud, मैं अकेला ऐसे फिर रहा था जैसे एक बादल. तशरीह, शायर अपनी तन्हाई को बादल से तशबीह देता है जो आसमान पर अकेला उड़ता है. इससे शायर के तन्हाई के एहसास का पता चलता है. That floats on high or vales and hills, जो वादियों और पहाड़ियों के ऊपर बुलंद उड़ता है. तशरीह, शायर अपनी कैफियत को बयान करता है कि वो ज़मीन से अलग अपने ख्यालात में खोया हुआ है. When all at once I saw a crowd, के अचानक मैंने एक हजूम देखा. तशरीह, शायर को यकदम एक मंजर नजर आता है जो इसकी तन्हाई को तोड़ देता है. A host of golden daffodils, सुनहरी रंग के डाफोडल के फूलों का एक लश्कर. A host का मतलब है एक बहुत बड़ी तादाद. शायर फूलों को एक लश्कर या फौज की तरह देखता है. Beside the lake, beneath the trees, झील के किनारे दरख्तों के नीचे. तशरीह, ये मंजर कुदरती हसन से भरपूर है. पानी, दरख्त और फूल एक हसीन तस्वीर बनाते हैं. Fluttering and dancing in the breeze, हल्की हवा में लहराते और नाचते हुए. तशरीह, शायर फूलों को जानदार चीज़ों की तरह देखता है जो हवा के साथ खुशी खुशी नाच रहे हैं. Continuous as the stars that shine, लगातार जैसे आसमान के सितारे चमकते हैं. तशरीह, फूलों की कसरत को आसमान के बेशुमार सितारों से तशबीह दी गई है. And twinkle on the Milky Way और कहकशां में झलमलाते हैं. तशरीह, ये तशबीह फूलों के हसन और बेंदा तादाद को जाहिर करती है. They stretched in never-ending line, वो एक ना ख़त्म होने वाली कतार में फैले हुए थे. तशरीह, फूलों की लंबी कतार शायर पर गहरा तासर डालती है. Along the margin of a bay, खलीज के किनारे के साथ साथ. तशरीह, शायर मंजर की दुरुस्त जगह बयान कर रहा है जहां फूल पानी के साथ लगे हुए हैं. 10,000 saw I at a glance, एक नज़र में मैंने 10,000 फूल देखे. तशरीह, 10,000 मुबालगा है. मकसद फूलों की कसरत जाहिर करना है. Tossing their heads in sprightly dance, वो अपने सरों को खुशी के रक़स में झटक रहे थे. तशरीह, फूलों की हरकत को खुशी से रक़स करने वाला मंजर बनाकर बयान किया. The waves beside them danced, but they, इनके करीब की लहरें भी नाच रही थी, लेकिन वो. तशरीह, शायर कुदरत के दूसरे अनासर को भी शामिल करता है ताकि फूलों की बढ़तरी दिखा सके. Outdid the sparkling waves in glee, चमकती हुई लहरों से भी ज़्यादा खुश लग रहे थे. तो फूलों की मसरत और तवानाई पानी की लहरों से बढ़कर महसूस होती है. A poet could not be but gay, कोई शायर खुश हुए बगैर नहीं रह सकता. तशरीह, शायर कहता है कि ऐसा मंजर देखने के बाद उदास रहना नामुमकिन है. In such a jocund company, ऐसी खुशबाश संगत में. तशरीह, फूलों को शायर अपनी संगत कहता है जैसे वो जानदार दोस्त हों. I gazed and gazed but little thought, मैं देखता ही रहा और देखता ही रहा लेकिन इस वक्त ज़्यादा ना सोचा. शायर इस लम्हे हसन में खो गया मगर इसके असरात का अंदाज़ा तब ना लगा सका. What wealth the show to me had brought, कि इस मंजर ने मुझे कितनी बड़ी बड़ी दौलत अता की है. तशरीह, ये दौलत मादी नहीं बल्कि रूहानी सुकून और खुशी है जो शायर को यादों की शक्ल में मिली. Fourth stanza. For oft when on my couch I lie, अक्सर जब मैं अपने सूफे पर लेटता हूँ. तशरीह, शायर अपने माजी के तजुर्बे को याद करने की कैफियत बयान कर रहा है. In vacant or in pensive mood, या तो खाली दिमाग से या गहरे गौर व फिक्र में. तशरीह, कभी शायर बीजार होता है और कभी इदास या सोच में डूबा हुआ. They flash upon that inward eye, ये मंजर अचानक इसकी अंदरूनी आंख के सामने आ जाता है. तशरीह, इनवर्ड आई शायर की याददाश्त और तख़ील की अलामत है. which is the bliss of solitude, जो तन्हाई में खुशी का बायस बनती है. तशरीह हाई जो पहले दुख देती थी अब फूलों की याद से खुशी बन जाती है. And then my heart with pleasure fills, और तब मेरा दिल खुशी से भर जाता है. शायर को सुकून और खुशी मैसर आती है. And dances with the daffodils, और मेरा दिल भी डाफोडल के साथ नाचने लगता है. तशरीह, शायर की रूह और दिल कुदरत के साथ हम आहंग हो जाते हैं. ये रोमानवी शायरी का आला पहलू है.
Fourth stanza. For oft when on my couch I lie, اکثر جب میں اپنے صوفے پر لیٹتا، یہ نظم فطرت کے حسن اور اس کے اثرات کو بیان کرتی ہے۔ ورڈزورتھ نے دکھایا کہ کس طرح عام پھول بھی انسانی روح کو خوشی اور سکون دے سکتے ہیں۔ پھولوں کا منظر اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا، اور وہ جب بھی تنہا یا اداس ہوتا ہے اس منظر کو یاد کر کے خوش ہو جاتا ہے۔